मैं इस समय धनोल्टी के पास पड़ने वाली सुंदर जगह चकराता में हूँ। और चकराता में देखिए कितना सुंदर व्यू है। चकराता मेरठ से लगभग एक 220 समथिंग पड़ता है। और अगर आप दिल्ली से जाएंगे तो आपको ये पड़ेगा 300 समथिंग किलोमीटर। और देखिए कितना सुंदर व्यू है, बहुत सुंदर जगह है घूमने के लिए। हमने भी पहली बार ही विज़िट किया है चकराता में। और नज़ारे तो देखने लायक ही हैं। सुंदर जगह है प्रकृति की गोद में। और